ये देखो माँ बाप की लापरवाही का नतीजा दोस्तों। ये छोटी बच्ची चार्ज में मोबाइल लगाकर चला रही थी, तभी अचानक से मोबाइल के अंदर से पूरी तरीके से धुआं निकलने लगता है, जिसको देखकर ये बच्ची डर जाती है और यहाँ से भाग जाती है। तभी इस डॉगी की नजर धुएं वाले फोन पर पड़ती है। फिर ये डॉगी मोबाइल को लेकर यहाँ से दूर ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन आखिरी में डॉगी के साथ जो इतना भयानक चीज हुआ उसे देखने से पहले। रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम जी का नाम भी लिख देना। और आखिरी में ये डॉगी मोबाइल को सुरक्षित जगह पहुंचा